मुझे याद है, मैं जब इंजीनियरिंग कॉलेज रायपुर, अब एनआईटी है, उसका अध्यक्ष था, मेडिकल कॉलेज रायपुर के अध्यक्ष डॉक्टर राकेश गुप्ता थे। मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया ने नोटिस दिया था कि जिला अस्पताल से मेडिकल कॉलेज नहीं चलेगा। यदि मेडिकल कॉलेज की मान्यता बरकरार रखनी है तो उसके पास अपना अस्पताल होना चाहिए। कांग्रेस की सरकार थी, हम लोगों ने आंदोलन किया 700 बिस्तर अस्पताल के लिए, और आज जिसे मेकाहारा कहा जाता है, डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर स्मृति पंडित जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज रायपुर का अस्पताल, वो अस्पताल कांग्रेस की सरकार ने छात्र नेताओं के आंदोलन के परिणाम स्वरूप चर्चा करके स्वीकृत किया था।